अस्सलाम वालेकुम। आई मैं आज आपको एक बच्चों की खांसी की मेडिसिन के बारे में एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ। इसका नाम है एलेक्स जूनियर। इसका फार्मूला है डिट्रोमिथाफेन हाइड्रोक्लोरामाइड एंड क्लोरोफिनामिन मेटलेट सिरप। इसका मेनली यूज़ है बच्चों में कफ़ की प्रॉब्लम को रिड्यूस कर देता है, ड्राई कफ़ के लिए स्पेशली। और ये इसका सेकंड यूज़ है, ये एंटी एलर्जिक है। लाइक दैट, जैसे कि आपको आँखों में पानी आ रहा है, रनिंग नोज़ है, नोज़िया है, और थ्रोट इरिटेशन मतलब गले में संक्रमा टाइप का खिच टाइप, तो इसमें काफ़ी ये हेल्पफुल है। और इसको आप 5 ml BD 2 टाइम इन अ डे ले सकते हैं। और ये बच्चों के लिए बहुत ही बेनिफिशियल मेडिसिन है। और इसका कंटेंट है एज 5 ml कंटेंट डिटॉक्सिफिकेंट हाइड्रोक्लाइड इसमें मिला IP 5 mg एंड क्लोरोफिनाफिन है 2 mg, मेटलेट IP है 2 mg, फ्लोराफोरेस्ट। और इसको आप 30 डिग्री सेल्सियस कोल्ड प्लेस पे आप इसको डू नॉट फ्रीज। बच्चों की ड्राई कफ़ के लिए बहुत ही स्पेशल है, काफ़ी प्रिकॉशन में यूज किया गया है बच्चों के ऊपर।